क्या आपको रात में बहुत ही खतरनाक किस्म के ऊँचे-ऊँचे ज़ोरदार खर्राटे आते हैं और उसके दौरान आपका साँस रुक जाता है, जबकि आपके स्पाउस को आपको हिला के आपका साँस बहाल करना पड़ता है? तो हो सकता है आपको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया एक बहुत ही खतरनाक मर्ज़ है, लेकिन इसकी ट्रीटमेंट बहुत ही आसान है। उसके लिए आपको सीपैप मशीन यूज़ करनी पड़ती है या फिर मैंडिबुलर एडवांसमेंट डिवाइसेस होती हैं। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के बारे में मज़ीद मालूमात के लिए मेरी लॉन्ग वीडियो खर्राटों के बारे में फ़ॉलो करें।